मैं आज भी करीब 23-24 अलग अलग कैटेगरी की कलेक्शन करता हूँ और मेरे पास करीब आज की डेट में 302 टाइपराइटर है। किताब लिखने में टाइपराइटर का रोल जितना है वो शायद आज कंप्यूटर का भी नहीं है। सेकंड लार्जेस्ट नंबर ऑफ कंपोनेंट्स इस मशीन में है। ये एक इटालियन डिज़ाइनर ने बनाई है जो गाड़ियाँ डिज़ाइन करता था। इतनी सी मशीन और 2700 के करीब पार्ट्स, उसकी असेंबली और उसकी फंक्शनिंग अपने आप में एक बहुत कमाल की स्टोरी है। रेमिंगटन रैंड वाज द फर्स्ट कंपनी जिसने इंडिया में वेस्ट बंगाल में जाके कलकत्ता के पास पहली फैक्ट्री इस्टेब्लिश करी। शेरलॉक होम नॉवेल्स टाइपराइटर पे टाइप करके लिखे हैं। इस चीज़ ने लेडीज़ को या विमेन को घर से बाहर निकाल के काम करने के सिनेरियो में ला के इस्टेब्लिश कर दिया। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विक्रम और आज हम आ चुके हैं सर के पास में, जिन्होंने अपनी लाइफ का बहुत लंबा अरसा इन पुरानी चीज़ों को, एंटी चीज़ों को कलेक्ट करने में लगा दिया है। और सर के पास में ये चीज़ें इतनी अलग और यूनिक है जिसमें आपको एक चेन सिस्टम पता लगेगा कि शुरुआती टर्म्स कैसे थे और आज हमारे मॉडर्न टाइम के अंदर जो चीज़ें अवेलेबल नहीं है लेकिन उनकी जो वैल्यू है वो हमें सर बताएंगे। नमस्कार सर। नमस्कार विक्रम। गुड, हम ये थोड़ा सा कवर कर पा रहे हैं बिकॉज आई थिंक जो मॉडर्न सिनेरियो में लोग हैं वो शायद चीज़ों को उतनी अहमियत से नहीं देख पाते हैं बिकॉज उनको हर चीज़ बहुत आराम से और बहुत इजीली करने को मिलती है। बट जो सिनेरियो और सिचुएशन है कि कोई भी प्रोडक्ट जो है वो किस तरह से डेवलप होके आया, किस तरह से वो आज इस कंडीशन में पहुंच पाया, उसकी एक बहुत इंटरेस्टिंग हिस्ट्री रही है। और मैं कोशिश ये करता हूँ कि मैं किसी भी प्रोडक्ट को जो मैं इकट्ठा करूँ, मैं उसकी पूरी कहाँ से शुरू हुआ और कहाँ तक पहुँच गया और कहाँ पे जाके उसका ख़त्म हो गया या किसी और चीज़ ने उसको आगे उसमें अडेप्ट कर लिया, उसकी स्टोरी क्रिएट करने की और साथ में उसका फिज़िकल एविडेंस, जिसका मतलब है कि कैसे वो प्रोडक्ट बदलता गया, कैसे वो प्रोडक्ट एक अलग अलग शेप में आता गया, कैसे वो प्रोडक्ट डिफरेंटली बनता गया, उस चीज़ को इकट्ठा करने की कोशिश करता हूँ बिकॉज वो गायब होता जा रहा है। तो सर ये शुरुआत किस उम्र से हुई थी? कलेक्शन मैं बचपन से करता आ रहा हूँ, पर कलेक्शन आई थिंक हर कोई करता था बचपन में। हमारे टाइम्स में हर कोई स्टैम्प्स इकट्ठी करता था, कॉइन्स इकट्ठे करता था, पर मैंने भी वो किए। पर मुझे उससे ज़्यादा बहुत बाकी चीज़ों में इंटरेस्ट हमेशा इसलिए रहा है कि उन चीज़ों पे शायद बहुत लोगों ने ध्यान नहीं दिया। तो धीरे धीरे करते हुए आज लकीली हम उस पोजीशन पे हैं कि मैं आज भी करीब 23-24 अलग अलग कैटेगरी की कलेक्शन करता हूँ। मैं आज भी कोई भी चीज़ जो पुरानी हो उसको मैं संजो के रखने के उससे चलता हूँ कि उसको अगर हम बचा सकते हैं, उसको अगर हम संभाल सकते हैं, उसको अगर हम समझ सकते हैं तो हम उस चीज़ को बचा के रखें ताकि आने वाली पीढ़ियाँ जो है उनको एक्चुअली फील टच हो सके, वो एक्चुअली उस चीज़ को हाथ लगा के समझ सके कि उस चीज़ की क्या वैल्यू थी और वो किस चीज़ से आज यहाँ तक पहुँची है। तो इस कलेक्शन के अंदर अपने पास में सबसे ज़्यादा ऐसा कौन सा पॉइंट है जिसमें हम बात करें आपके पास के नंबर ऑफ यूनिट सबसे ज़्यादा आपने कलेक्ट करें? विक्रम, आपके पास 2-3 महीने हैं तो बहुत बढ़िया, बिकॉज मैं तो 2-3 महीने कंटिन्यूसली अलग अलग प्रोडक्ट पे आपको दिखा सकता हूँ, बता सकता हूँ और उनकी हिस्ट्री के थ्रू ले चल सकता हूँ। क्योंकि मैं जब भी जो भी थोड़ा बहुत टाइम मुझे मिलता है अपने काम के अलावा, उसमें मैं यही कोशिश करता हूँ कि जो अनरिकॉर्डेड हिस्ट्री है, बिकॉज रिकॉर्डेड हिस्ट्री हम बहुत पोथियाँ देखते हैं, बहुत वो देखते हैं, पर रिकॉर्डेड हिस्ट्री मेरे हिसाब से मैक्सिमम 20 से 22% रिकॉर्डेड हिस्ट्री है। बाकी हिस्ट्री कभी लिखी ही नहीं गई, बाकी हिस्ट्री कभी किसी ने उसको इम्पोर्टेंस ही नहीं दी, किसी ने उसको लिखा ही नहीं। तो मैं ये कोशिश करता हूँ कि जो जो चीज़ मिलती जाती है उस चीज़ की हिस्ट्री को अगर मैं रीजनरेट कर सकूं या रिकॉर्ड कर सकूं या उस चीज़ को बचा के एक ऐसा रेफरल पॉइंट बना सकूं कि वो चीज़ भी थी और कैसे थी, तो मैं वो करता हूं। तो मैं तो आई थिंक जैसा मैंने कहा कुछ महीने अगर आपके पास है तो मैं तो आपको अलग अलग प्रोडक्ट्स में, अलग अलग कैटेगरी में, अलग अलग चीज़ों में कुछ महीनों तक वो कवरेज पे ले जा सकता हूँ। वो अब आप पे डिपेंड करता है आप कौन सी चीज़ देखना चाहें और आपके ऑडियंस का इंटरेस्ट किस चीज़ में है। तो सर आज अपनी ये वाली जो वीडियो शुरू हो रही है इसमें हम शुरुआती पॉइंट क्या रखने वाले हैं? मैं आपको आज एक ऐसी चीज़ से की कलेक्शन से स्टार्ट करते हैं हम, जो शायद आपके अगर कोई भी ऑडियंस जो 40 साल से ऊपर है उसने ज़रूर इस्तेमाल किया होगा, और जो 40 साल से नीचे वाला है वो उसको आज दूसरी फॉर्म में यूज़ करता है।
पर शायद उसके बारे में और वो कैसे यहाँ आज तक पहुँची उसने कभी उसको रियलाइज़ ही नहीं किया होगा। तो मैं आपको कोशिश करता हूँ आज थोड़ा सा एक टाइपराइटर हिस्ट्री के थ्रू लेके चलूँ। अब टाइपराइटर एक बहुत यूनिक प्रोडक्ट रहा है हिस्ट्री में, और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि एक बहुत यूनिक प्रोडक्ट रहा है बिकॉज इस एक प्रोडक्ट ने, शायद बहुत लोग रियलाइज़ नहीं करते हैं, पर दुनिया की डेवलपमेंट में और स्पेशली जो विमेन फोर्स है जिसके आज हम इक्वालिटी की बातें करते हैं या हम उसके बारे में इतना फोकस देते हैं, उसमें इसका एक बहुत बड़ा हाथ और एक बहुत बड़ा रोल रहा है। 1950s तक भी अगर आप देखेंगे तो विमेन वर नॉट कंसिडर्ड कि जी वो काम करने के लिए हैं, बट इस चीज़ ने उसको इतना रेवोल्यूशनलाइज कर दिया कि इस चीज़ ने लेडीज़ को या विमेन को घर से बाहर निकाल के काम करने के सिनेरियो में ला के इस्टेब्लिश कर दिया। सो बहुत सारे किस्से हैं, बहुत सारी कहानियां हैं टाइपराइटर के को लेके। मेरे पास करीब करीब आज की डेट में 302 टाइपराइटर है। 300+ टाइपराइटर। हाँ, तो आई थिंक इट शुड बी द लार्जेस्ट टाइपराइटर कलेक्शन इन द कंट्री। आई नो देयर आर एक दो और लोग हैं जो इकट्ठा करते हैं, पर आई थिंक उनकी क्वांटिटीज़ काफ़ी कम है। पर मुझे अभी भी लगता है कि मेरे पास बहुत कुछ मिसिंग है। बहुत कुछ मिसिंग इसलिए है बिकॉज टाइपराइटर की हिस्ट्री बहुत लंबी है नहीं, 140 साल की टोटल हिस्ट्री है, पर 140 साल में उसकी जो एवोल्यूशन हुई है, उसकी जो चेंजेस आए हैं, किस किस कंट्री ने, किस किस कंपनी ने, किस किस जगह पे क्या क्या उसकी फॉर्मुलेशन में, क्या क्या उसके डिज़ाइन में रोल प्ले किया, वो अपने आप में एक शायद 2 किताबें लिखने के वॉल्यूम जितना मैटर है। तो आपको आज मैं टाइपराइटर्स के बारे में एक इनसाइट कह लीजिए, या ये कह लीजिए एक टाइपराइटर की 140 साल की थोड़ी सी हिस्ट्री और उसके बारे में लेके चलता हूँ कि उसने किस तरह से दुनिया को चेंज कर दिया। जी। क्योंकि शायद हम नहीं रियलाइज़ करते होंगे, आपको शायद कोई भी ऐसा डोमेन या एरिया नहीं दिखता होगा जिसमें टाइपराइटर की कंट्रीब्यूशन नहीं है। 150 साल या 140 साल कोर्ट्स की सारी की सारी कहानी टाइपराइटर पे डिपेंडेंट रही है। किताब लिखने में टाइपराइटर का रोल जितना है वो शायद आज कंप्यूटर का भी नहीं है। टाइपराइटर का, एज मैंने आपको कहा, विमेन को लाके एक वर्किंग एरिया में इस्टेब्लिश करने का जो रोल है वो शायद और किसी का नहीं है। एक यंग जनरेशन को केपेबल बनाने की सिचुएशन में, ताकि वो आज की डेट में कंप्यूटर यूज़ कर सके, उसमें टाइपराइटर का बहुत बड़ा रोल है। सो टाइपराइटर की कहानी एक अपने आप में इतनी इंटेंस कहानी है कि उसने 140 साल में शायद इतना कुछ कर दिया जो शायद मोस्ट ऑफ द लोगों ने कभी रियलाइज़ ही नहीं किया। और आपको टाइपराइटर के बारे में एक बहुत इंटरेस्टिंग और फैक्ट बताता हूँ। इतनी सी मशीन है, पर आप और मैं शायद जितनी भी मशीनें इस्तेमाल करते हैं या करते आए हैं, उसमें सेकंड लार्जेस्ट नंबर ऑफ कंपोनेंट्स इस मशीन में है। एक फ्रिज अगर मैं आज उठा लूँ, उसमें 530 कंपोनेंट होते हैं अप्रॉक्सीमेटली। अच्छा। इतना बड़ा फ्रिज, डबल डोर, 530 कंपोनेंट इकट्ठे करके बनाया जाता है। एक टाइपराइटर में 2600 से लेके 2700 पार्ट होते हैं। 2600 से 2700 पार्ट्स होते हैं इसमें। इसको मैं अगर आज खोल के रीअसेंबल करने बैठूं तो मेरे पास 2600 से 2700 पार्ट मुझे रीअसेंबल अलग-अलग हो जाएंगे। सिर्फ एक कार ऐसा जिसमें सबसे मशीन है जो हम आज की डेट में इस्तेमाल करते हैं जिसमें टाइपराइटर से ज़्यादा पार्ट्स हैं। उसके अलावा कोई और ऐसी मशीन नहीं है। अब इमेजिन इतनी सी मशीन और 2700 के करीब पार्ट्स, उसकी असेंबली और उसकी फंक्शनिंग अपने आप में एक बहुत कमाल की स्टोरी है। तो आपको मैं ले चलता हूँ, आई विल शो यू द 300+ टाइपराइटर की जो मेरी कलेक्शन है, आपको उसके थ्रू ले चलता हूँ। आपके सामने अभी जो हम यहाँ बैठे हैं, सिंस हम मेरे सिटिंग एरिया में बैठे हैं, 2 बहुत आइकॉनिक टाइपराइटर्स हैं हमारे सामने जो पड़े हैं। ये वाला जो आप देख रहे हैं, ये एक ओलिवेटी 82 है। अब ये इसकी यूनिकनेस क्या है, ये एक इटालियन डिज़ाइनर ने बनाई है जो गाड़ियाँ डिज़ाइन करता था। अच्छा। उसने ये टाइपराइटर, तो अगर आप देखेंगे तो इसकी शेप, कर्वेचर्स जो दिख रहे हैं, वो उस इटालियन डिज़ाइनर ने बना के रखे हुए हैं। सो ये ओलिवेटी 82 इसीलिए इतना फेमस था कि ये इटालियन डिज़ाइनर के इनपुट से है। ये वाला जो आप देख रहे हैं, दिस इज़ रेमिंगटन रैंड। ये US मेड है, 1930s।
बट वाई इज दिस इम्पॉर्टेंट? क्योंकि रेमिंगटन पहली कंपनी थी जिसने इंडिया में टाइपराइटर असेंबल करके बनाने शुरू किए आफ्टर इंडिपेंडेंस, वो 1957 के बाद से। बाद में। क्योंकि हमने 1948 में वन फाइन मॉर्निंग हम उठे और हमने ये डिसाइड कर लिया कि इंडिया में टाइपराइटर इंपोर्ट नहीं होंगे, ठीक है। सो क्योंकि सडनली हम इंडिपेंडेंट हो गए, वी वांटेड, तो सडनली हमने एक दिन उठे जवाहरलाल नेहरू जी और उन्होंने कहा जी अब टाइपराइटर इंडिया में इंपोर्ट नहीं होंगे। तो अगर अब टाइपराइटर तो चाहिए बिकॉज आपका सारा का काम उसी पे चल रहा है। तो उसके दो बहुत इंटरेस्टिंग किस्से हैं। एक, उन्होंने कहा जी अगर किसी भी कंपनी को जो इंडिया में टाइपराइटर बेच रही थी, इंडिया में आके टाइपराइटर बेचना है तो यहाँ असेंबल करिए। जैसा अभी आप टेस्ला के साथ कहानी सुन रहे हैं, ठीक है ना, जो गडकरी जी आजकल लगे हुए जी टेस्ला इंडिया में बनाएगी तो बेचने दूंगा। सो दैट इज एग्जैक्टली व्हाट वाज हैपनिंग उस टाइम पे 1948 में। मिस्टर नेहरू वाज टेलिंग एवरीबॉडी आपको इंडिया में टाइपराइटर बेचने हैं तो आप यहाँ फैक्ट्री लगाइए। सो रेमिंगटन रैंड वाज द फर्स्ट कंपनी जिसने इंडिया में वेस्ट बंगाल में जाके कलकत्ता के पास पहली फैक्ट्री इस्टेब्लिश करी ऑफ मेकिंग टाइपराइटर्स इन इंडिया। और इसके अलावा बट एज अभी भी आपको दिख रहा है मोदी जी हैज़ लर्न हाउ टू कॉपी बहुत कुछ इन द हिस्ट्री। तो नेहरू जी कॉल्ड मिस्टर आदि गोदरेज, और ये 1948 का किस्सा है कि जी हमें स्वदेशी टाइपराइटर बनाना है। अच्छा, इंडिया का खुद का। इंपोर्ट होके आ रहे हैं, वो फैक्ट्री लगा रहे हैं, ठीक है, पर हमें स्वदेशी टाइपराइटर बनाना है। 48 से लेके 55 7 साल लग गए गोदरेज को टाइपराइटर बनाने में, सीखने में कैसे बनाए, कि कैसे बनाया जाए और फंक्शनल टाइपराइटर बन सके। उन्होंने टेक्नीशियंस यूरोप भेजे, सिखाया उनको, वो वापस आए, उन्होंने टाइपराइटर बनाने की कोशिश करते रहे फैक्ट्री में। एक फंक्शनल टाइपराइटर फाइनली जाके 7 साल के बाद हम 1955 में बना पाए। दैट वाज गोदरेज प्राइमा। वो गोदरेज प्राइमा वाज गिफ्टेड, द फर्स्ट टाइपराइटर व्हिच वाज मेड बाय गोदरेज वाज गिफ्टेड टू जवाहरलाल नेहरू। They went and gifted the first typewriter to Jawaharlal Nehru, and Nehru ji used that typewriter for a very long period of time. तो बहुत सारी हिस्ट्री के बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, फैक्ट्स हैं जिसमें टाइपराइटर्स की आई कैन प्रॉब्ली टेक यू ओवर 200 कहानियाँ कि टाइपराइटर ने क्या क्या, कैसे कैसे, कहाँ कहाँ, किस किस ने क्या क्या किया। एक और बहुत इंटरेस्टिंग किस्सा जो कि दुनिया में आई थिंक सबसे फेमस किस्सा होना चाहिए, सर कॉनन डॉयल जिन्होंने शेरलॉक होम्स लिखी, उन्होंने अपने मोस्ट ऑफ द फेमस शेरलॉक होम नॉवेल्स टाइपराइटर पे टाइप करके लिखे हैं। सो जबकि ब्रिटिश एरा में 1880s में या 1890s में हैंड रिटन कॉन्सेप्ट होता था। सो ऑथर कॉनन डॉयल ने शेरलॉक होम्स और कुछ और किताबें टाइपराइटर पे लिखी है। सो उसकी अपनी कीमत है, अलग कीमत है, उसकी एक अलग स्टोरी है। सो अनगिनत किस्से हैं यार, जितने आप सुनना चाहें मैं तो सुना दूंगा, पर ये कुछ ऐसे वाले हैं जो कि अभी इनिशियली मेरे दिमाग में आया तो मैंने कहा ये शेयर कर देता हूँ। आपको बाकी का कलेक्शन दिखाता हूँ, आप देखिए, उसके बाद उसमें से कुछ आइकॉनिक टाइपराइटर्स निकालते हैं और फिर आपको बाकी की कहानी उसके साथ साथ सुनाते हैं। तो अभी सर ने हमें वो सारे फैक्ट्स बताए जो शायद मेरे लिए तो बिल्कुल ही मतलब अनटच थे, और आप लोगों ने बस टाइपराइटर को अपने बोर्ड पे रखा होगा सिर्फ और सिर्फ उस लेटर को टाइप करने के लिए। लेकिन इन फैक्ट्स के अंदर जो हिस्ट्री छुपी है वो हम सर के साथ में आज डिस्कस करेंगे और उन सब चीज़ों को देखेंगे कि शुरुआती जो टर्म था टाइपराइटर का, उसने लेकर आज तक कितनी लंबी जर्नी अपनी पास की। तो अभी चलते सर अपने बड़े म्यूजियम में। बिल्कुल चलते हैं, और एक और आपको बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी बताता हूँ, शायद लोगों को नहीं मालूम होगा, बट टाइपराइटर मोटा मोटा 2011 में बनने बंद हो गए थे। 2011 में टाइपराइटर बनने बंद हो गए, और गोदरेज इज़ कंसिडर्ड टू बी द लास्ट फैक्ट्री जो ऑफिस टाइपराइटर्स बनाते थे, द बड़े वाले टेबल वाले। सो 2011 में गोदरेज ने टाइपराइटर बनाने बंद कर दिए। तो अगर आप गूगल करेंगे या ढूंढेंगे तो आपको सब यही कहेंगे कि जी टाइपराइटर बनने बंद हो गए, पर अभी भी 2 कंपनीज़ हैं जो ऑर्डर पे और उस पर टाइपराइटर बनाती हैं। हाँ, तो अभी वो पोर्टेबल टाइपराइटर्स बना देती हैं। ब्रदर की फैक्ट्री है जापान में, और एक और फैक्ट्री है वो अभी भी टाइपराइटर बनाती हैं, पर वो शौकिया लोगों के लिए अब एक और चीज़ रह गई, रादर दैन ऐसी चीज़ जो कि नेसेसिटी थी तो हर किसी। बिल्कुल। तो चलिए आपको वहाँ लेके चलते हैं।